क्या कहते हैं यह मुझको मालूम नहीं, आपको पता है तू बोल दीजिए। इस कढ़ाई में कुछ सामान देकर क्या करता है, इस वीडियो के आगे देख लीजिए। बहुत ही सुंदर मजेदार वीडियो आपके सामने लेकर आया हूं दोस्तों। इस कढ़ाई में गर्म करके थोड़ा सा तेल देखकर इसको बना लेता है एक वीडियो की। आगे देखने से इस वीडियो के क्या हुआ, इस मेहनत करने पापा के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए। पापा तो होती है मेहनत करने वाला नंबर 1। दोस्तों आप बता दीजिए यह कितना अच्छा होने वाला है। पार्ट 2 में देख पाओगी इसका खासियत क्या है।